ये बोट का ईयरबड्स है। अभी 6 मंथ के वारंटी पीरियड में था। इसका एक्चुअली क्या है, राइट में ख़राब हो गया था। 1 ईयरबड्स साउंड नहीं आ रहा था, लेकिन इन बोट की कंपनी में मैंने भेजा तो ये लेफ़्ट का ख़राब करके दे दिया उन्होंने, और इसका बता दिया डैमेज, जबकि ये तो प्रॉपर वर्किंग कर रहा था। और ये कहते हैं कि फ़िज़िकल डैमेज है तो ये रिप्लेस नहीं हो सकता। अब इसमें वो बैठे रहते हैं वहाँ शार्क टैंक में, उस पर तो ध्यान दें प्रोडक्ट पे। बकवास है, बेकार लगता है फिर काम। अब दोबारा मैं नहीं लूँगा बोट का प्रोडक्ट। थैंक यू।